और ना सिर्फ स्नो स्टॉर्म की वार्निंग है, बल्कि अभी मैंने जो मौसम चेक किया है उसमें ये भी लिखा हुआ है कि रंगीली भी नहीं हिलने वाली और मैं भी नहीं हिलने वाला, क्योंकि इस टाइम टेम्परेचर -3 -4 है और फील्स लाइक -12 डिग्री, क्योंकि यहाँ पे तेज़ हवाएं चल रही हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू द चैनल फ्रॉम स्टाउंटन। एक छोटा सा वर्जीनिया का टाउन है। कल हम लोग बहुत ही खूबसूरत स्काईलाइन ड्राइव लेके यहाँ पे पहुँचे थे और आज का प्लान है कि जहाँ पे ये स्काईलाइन ड्राइव ख़त्म हुई थी वहीं से एक और बहुत ही खूबसूरत ट्रैक निकल रहा है जिसे कहते हैं ब्लू रिज पार्कवे। ये वर्जीनिया से निकलता है और आगे टेनेसी की तरफ जाएगा। कहते हैं कि ये ईस्ट कोस्ट की सबसे खूबसूरत राइड है, तकरीबन कुछ 400 माइल लॉन्ग है। आई एम नॉट श्योर कि हम 400 माइल पूरे कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। देखते हैं मौसम किस तरह का रहता है अब आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि यहाँ पे सर्दी हो रही है। अभी सूरज निकला हुआ है, लेकिन आगे की प्रिडिक्शन ये है कि आज हमें किसी न किसी पॉइंट पे बारिश भी मिलेगी और हो सकता है कि स्नोफॉल भी मिले। तो लेट्स सी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभान अल्लाज़ी सख्खर लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। या अल्लाह पाक खैर खैरियत से हमारा आज का दिन भी गुज़रे और बहुत अच्छा गुज़रे। प्लान मैंने ये किया है कि अगर तो यहाँ पे हमें बहुत अच्छे ऑटम्स के कलर्स देखने को मिले तो हम लोग इसी रोड को लेते रहेंगे, लेकिन अगर दरमियान में मुझे लगा कि नहीं अब हमें चेंज करना चाहिए तो हम कोई कंट्री रोड ले लेंगे। उससे ये होगा कि हमें आसपास के गांव वगैरह ज़रा ज़्यादा नज़र आएंगे, तो वो भी इंटरेस्टिंग रहेगा देखने के लिए भी। अभी हम लोग पहुँचे हैं वेन्सब्रो में। यहाँ पे ही स्काईलाइन ड्राइव ख़त्म होती है और ब्लू रिज पार्कवे यहीं से शुरू होता है। थोड़े बहुत कलर्स अब नज़र आना शुरू हो गए हैं, तो लगता है कि इंटरेस्टिंग राइड रहेगी इंशाल्लाह। मौसम चेक करें। सुबह हम लोग निकले थे, सही में यहाँ पे धूप थी शदीद किस्म की ना, मतलब आंखें भी नहीं बंदा खोल पा रहा था। और अभी यहाँ पे बादल आ गए हैं, हल्की हल्की सी बारिश स्टार्ट हो गई है, सर्दी बढ़ गई है। तो मैंने देखना है कि अगर तो यहाँ पे बारिश होती है ना तो फिर मैं नीचे किसी हाईवे कंट्री रोड की तरफ निकल जाऊँगा, क्योंकि हम लोग ये बिल्कुल पहाड़ के ऊपर टॉप पे ना ये रोड बनी हुई है, तो हवाएं बड़ी तेज़ हैं यहाँ पे।
बड़ी मुश्किल से मैंने अपने ड्रोन को भी वापस बुलाया था, ऑलमोस्ट गिरने वाला था इस हवा में। लेकिन यार चेक करें, ये जो पत्ते उड़ रहे हैं ना हवा के साथ, क्या फीलिंग आती है इसमें राइड करने की। चेक करें, ज़मीन के ऊपर सारे पत्ते ही पत्ते हैं अभी इस टाइम। देखिए यहाँ के गांव कितने खूबसूरत हैं, और क्योंकि ये ज़रा लोअर एलिवेशन पे है तो यहाँ पे टेम्परेचर अब 3-4 डिग्री आई थिंक बेहतर है। तो ऊपर सर्दी हो गई थी। ऑलमोस्ट हर घर दूसरे की तरह ही दिख रहा है, सारे ये लकड़ी के बने हुए हैं, सिमिलर। बस ये है कि किसी ने कोई कलर चेंज कर दिया तो वो और बात है। ये आ गए सामने BP वाले। यहाँ पे हमें प्रीमियम फ्यूल मिला है 3.7 का। अब इस पूरे गांव में कोई भी कैफ़े नहीं है, हैं सही 2, लेकिन वो दोनों ही बंद हैं। तो मैंने कहा कि कहीं से कॉफ़ी मिल जाती, छोटी सी ब्रेक लेके फिर हम देखते आगे निकल जाते। लेकिन संडे है तो संडे को सब कुछ यहाँ पे बंद है। बड़ी पावरफुल शेवी है आ गया भाई। देखते हैं कि अब हम टेनेसी के विंटर स्नो स्टॉर्म को कैसे अवॉइड करते हैं। जिस रूट पे है वो हमारा रूट है, लेकिन ये भी पॉसिबिलिटी है कि मैं उस तरफ ना जाऊं फिर। तो अभी तो देखते हैं, कुछ किलोमीटर राइड करते हैं ना। और टेनेसी के स्नो स्टॉर्म बड़े वाइल्ड होते हैं भाई, इनसे बचना चाहिए। मैंने तो डॉक्यूमेंट्रीज वगैरह में देखा हुआ है। तो खैर अगले, अभी भी यार 300 माइल पड़ा है, हमने कुछ 100 माइल किया है आज सुबह। अभी इसी तरह के गांव शाँव से गुजरते हैं, फिर आगे जाके किसी पॉइंट पे हाईवे ले लेंगे जब लगेगा कि अब हमें डिस्टेंस ही कवर करना है। जब तक हमारे पास लाइट है एंजॉय करते जाते हैं। यार टू बी ऑनेस्ट इनकी कंट्री रोड ज़्यादा खूबसूरत है। हम पहाड़ों में तो थे ऊपर, लेकिन मुझे लगता है ये ज़्यादा खूबसूरत मुझे लग रही है। इसमें एक वेरिएशन आ जाती है,
उसमें ये एक ही तरह की सीनरी चल रही होती है। यहाँ पे खेत आ जाएंगे, फार्म्स आ जाएंगे, लोगों के छोटे छोटे से गांव आ जाएंगे, और फिर थोड़ी सी ज़्यादा स्पीड है इधर। हम लोग जी एक और इंटरेस्टिंग से गांव में इंटर हो गए। इसका नाम है बुचानन, वर्जीनिया में ही है हम लोग। और ये यहाँ की मेन स्ट्रीट है, खूबसूरत है। चर्च है इधर। आपको यहाँ पे हिस्टोरिकल बिल्डिंग ज़रूर नज़र आएंगे। चर्च ही चर्च हैं यार, 3-4 चर्च हैं एक ही रोड के ऊपर। मैंने एक्चुअली में नेविगेशन में डाल दिया था बग़ैर हाईवे वाला, और कुछ मैंने पॉइंट्स निकाल लिए थे इससे चैट जीपीटी से कि किन किन गाँव को हम लोग विज़िट करते हुए जा सकते हैं। तो ऐसे मैं अक्सर अपना रूट प्लान कर लेता हूँ। ये ऐसे लग रहा है जैसे आमिश टाउन है, लेकिन अभी तक हमें वो अपने टांगों पे नज़र नहीं आए, साइन नज़र आए हैं बस। God bless you. I used to do this. Riding the car used to be my only form of transportation. मैंने अपने विंटर ग्लव्स भी पहन लिए हैं। सर्दी काफ़ी होगी, अचानक से होगी है यार। अल्लाह खैर करे। अगर तो मौसम ऐसे ख़राब हुआ तो फिर मैं 1 घंटे के अंदर अंदर न किसी जगह पे होटल ले लूँगा। और ना सिर्फ स्नो स्टॉर्म की वार्निंग है, बल्कि अभी मैंने जो मौसम चेक किया है उसमें ये भी लिखा हुआ है कि हवा भी कोई 40 माइल पर किलोमीटर की स्पीड से होगी, तो उसमें तो बाइक चलाना ही नामुमकिन सा है। हवा एक्चुअली तेज़ हो चुकी है यहीं पे ही। तो देखते हैं जो फिर किस्मत में है आज।
वेलकम टू एशवेल। फाइनली हम लोग यहाँ पे पहुँच गए हैं। रास्ते में जो मुझे डर था ना कि हम फंस सकते हैं, वो अल्लाह का शुक्र है कि बचत होगी। अभी यहाँ पे हल्की हल्की बारिश हो रही है, बारिश और मिक्सचर स्नो का आप कह सकते हैं। और हमने सिर्फ 3 माइल और राइड करनी है, फिर हम सीधा होटल पहुंच जाएंगे। थोड़ा सा आउटस्कर्ट में है तो उम्मीद है कि हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। लेकिन यार क्या सर्दी है, मुझे तो सही तरह बोला भी नहीं जा रहा। अलास्का के बाद ये हमारा पहला सर्द दिन आया है। पीछे हमने जितनी भी राइड की है वो बेहतर आया मौसम। अल्हम्दुलिल्लाह, या अल्लाह तेरा शुक्र है। Hi, how are you? I have a reservation here, sir. Yes. इस तरह की जब बंदा राइड करके रूम में पहुंचता है किसी कंफर्टेबल डिसेंट जगह पे, तो बंदा बड़ा ग्रेटफुल फील करता है कि काफ़ी मुश्किल राइड थी, लेकिन उसके बाद अब बंदा आराम से सुकून से रेस्ट कर सकता है। आते ही मैंने यहाँ पे गरम गरम पानी से शावर लिया है, थोड़ा फ्रेश हुआ हूँ और अभी मैं आपको रूम टूर देता हूँ। ये है जी हमारा यहाँ पे रूम। इस तरफ है यहाँ का बड़ा साफ़ सुथरा अच्छा खुला वॉशरूम, और इधर आप देखें तो काफ़ी बड़ा रूम है। सोफ़ा दिया हुआ है, टीवी वगैरह है, सब कुछ है। इधर हमारे पास बड़ा कंफर्टेबल साफ़ सुथरा सा बेड है जिस पे आराम से हम सोएंगे, रिलैक्स करेंगे। और इधर एक टेबल और चेयर भी दी है, हो सकता है कि हम अपनी वीडियो भी यहाँ पे एडिट कर लें। तो इस रूम के मैंने पे किए हैं $100। डिसेंट प्राइस में हमें यहाँ पे मिल गया है, और हो सकता है कि मुझे 2 नाइट्स यहाँ पे और स्टे करना पड़े, क्योंकि अगले 2 दिन यहाँ पे काफ़ी लो टेम्परेचर और स्नो स्टॉर्म की वार्निंग है। तो देखते हैं किस तरह के यहाँ पे मौसम रहता है। bookme.pk से मैंने इसको बुक कर लिया था। अब आराम से यहाँ पे रेस्ट करते हैं। रात को तो हम पहुंच गए थे, लेकिन आज सुबह सुबह जब हम यहाँ पे उठे हैं तो हर तरफ स्नो ही स्नो हो रही है, ज़मीन स्नो से भरी पड़ी है। और हमने जो अपना आगे का प्लान बनाया है वो बड़े मुश्किल होने वाले हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि यहाँ पे 2 दिन की स्नो की प्रिडिक्शन है कि 2 दिन यहाँ पे स्नो स्टॉर्म होगा। उसके बाद यहाँ पे टेम्परेचर दोबारा से हाई हो जाएंगे। होपफुली कि इतनी ज़्यादा स्नो नीचे जमा नहीं होगी ताकि हम क्रॉस कर जाएं, क्योंकि हमने ट्रेल ऑफ ड्रैगन की तरफ जाना है जो कि माउंटेन पास है। आई थिंक अगर मैं गलत नहीं हूँ स्मोकी माउंटेन्स में, तो मोस्ट लाइकली वहाँ पे ज़रूर हमें स्नो मिलेगी। लेट्स सी हम कर पाते हैं या नहीं कर पाते, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन है, मजबूरी नहीं है। अगर वहाँ पे रास्ते बंद हुए तो हम चले जाएंगे, लेकिन आज हम मोस्ट लाइकली यहाँ से नहीं हिलने वाले। रंगीली भी नहीं हिलने वाली और मैं भी नहीं हिलने वाला, क्योंकि इस टाइम टेम्परेचर -3 -4 है और फील्स लाइक -12 डिग्री, क्योंकि यहाँ पे तेज़ हवाएं चल रही हैं। और ऊपर से इस तरह के मौसम में कहीं पे जाना आई थिंक बेवकूफ़ी होगी। होटल मैं सोच रहा हूँ कि 2 दिन के लिए यहाँ पे और एक्सटेंड करता हूँ जब तक इस तरह का मौसम रहता है। उसके बाद देखते हैं कि हम क्या करते हैं। लेकिन अलास्का के बाद हमें दोबारा से स्नोफॉल यहाँ पे देखने को मिल रही है। एंजॉय करते हैं थोड़ा बहुत, 1-2 दिन रेस्ट करते हैं, वीडियोज़ एडिट करते हैं, फिर हम निकल जाएंगे इंशाल्लाह।